Well, this is all for today. Thank you very much for your patience listening. Please feel free to ask for queries. You can find our contact information in the description box just below the video. Thank you once again. Have a nice day. Thank you. So today we are discussing about binary addition. Binary addition of 2 bits. The first topic is binary addition of 2 bits. Now, as seen in the truth table, this is known as truth table. Okay, this is known as truth table. Now there are two inputs A and B. Now, when adding 2 bits, it can produce a sum as well as a carry. Okay, it can produce a sum as well as a carry. There is no boundation that carry generation of carry is must. You can discard the carry. If you want to just check the sum only and not the carry, so you can discard the carry in that case. Okay, how to get the addition of 2 bits in binary? For that, let there are 2 bits A and B, and these 2 bits are added, so a sum S and a carry C is generated as per the truth table. When both the inputs are 0, it means no output, no zero, no sum, no carry. Let one of the input, either A or B, in that case, the sum is 1, but there is no carry. Either B or A, in this case, only sum is there with no carry. Now, when both the inputs are there, when both the inputs are there, like A and B, both are 1, in that case, the sum is 0 and carry is 1. It is written like this, 1, 0. When you add 1 plus 1, it will become 2, and 2 is represented as 1, 0 in binary. Okay, to obtain this, we need to draw a circuit of half adder. This is the circuit of half adder. In half adder, one OR gate, XOR gate, and one AND gate is used. To obtain half adder. A and B are the inputs. When same input, 0, 0, 1, 1. When both the inputs are same, then the output is 0, and this will be given by the XOR gate. So we have used XOR gate here to obtain the sum. When the inputs are different, either 01 or 10, then XOR will produce the output, that is 11. So XOR gate is used for sum, whereas carry is produced when both the inputs are 1, and this will be done by AND gate. So for carry, we used an AND gate circuit. Okay. So agar aap ek XOR gate aur ek AND gate use karenge aur dono ko same input denge A B, to aapke paas XOR ki output pe kya aayega? Sum. Aur AND ki output pe kya aayega aapke paas? Carry. In such a manner, 2-bit binary addition performed. This is the circuit diagram, and if we will talk about block diagram, then this is the block diagram. Block diagram says that one input A, another input B, this is a half adder circuit. Okay, this block is a half adder circuit. In that circuit, these gates are implemented. So one output is showing sum, another output is showing carry. अगर आपको इस सर्किट ध्यान नहीं आता क्या बनाना है, तो आप ये ब्लॉक डायग्राम भी बना सकते हैं. ओके, कुछ सो दिस वाज योर ऑल अबाउट बाइनरी एडिशन ऑफ 2 बिट्स. नाउ बाइनरी एडिशन ऑफ 3 बिट्स. मींस फुल एडर.
Why it is called full adder? Because in this case there are two inputs A and B. See, in the truth table there is an input A, there is an input B, and C in. C is the carry input. C is the carry input. Now the difference between binary addition of 2 bits and binary addition of 3 bits is like, in case of binary addition 2 bits, there is no logic of carry input. You have only two inputs like A and B. There is no logic behind carry input in case of binary addition of 2 bits. That's why it is known as half adder. But in case of binary addition of 3 bits, you have three inputs. Three inputs like number A, number B, and number C in. Whereas C in is a carry input. C in is a carry input. So these three numbers produces two outputs as binary addition of 2 bits like sum and carry. So S is for sum and C out for carry output. C in as a carry input. If previously there is a carry, then it is shown in C in, and if the carry is generated in case of output, then it will be represented by C out. Okay. Now let's see the functionality of this truth table. Now A, B and carry all are zeros, means 0 plus 0 is 0 and supplied as a carry is 0. It means no sum, no carry. So 0, 0, 0 ke case mein 0, 0. Okay. When there is input A and input B as 0, but only carry is there. Only carry input is there. In that case, sum is produced as 1. Because 0 plus 0, that is 0, and 0 plus 1 is 1. So sum is 1, carry is 0. Next case, A is 0, B is 1, carry is 0. A is 0, B is 1, carry is 0. Again, 0 plus 1, 1. 1 plus 0, 1. So sum 1 hai, carry 0 rahega. In next case, 0, 1, 1 means input, one input is 0, but one input is 1. Ek input 0 hai, dusra input 1 hai, aur ek previously carry aa rahi hai. In that case, 1 plus 1, sum kya hota hai? 0, aur carry generate ho jayega 1. Okay? 1 plus 1 kya hota hai? 0, and carry generate ho jayega carry. Okay? So now when input A is 1 and input B is 0, in that case 1 plus 0, 1, carry is 0, so there is no input carry, so only one input is there, so sum is 1, carry output is 0. In further cases, 1 plus 1, sum 0, carry 1, 1 plus 1, sum 0, carry 1. Now see the last case very carefully. Input A is 1, input B is 1, 1 plus 1, 1 plus 1, sum is 0, carry is 1, 1 plus 1, sum is 0 and carry is 1. Now, abhi aapke paas ek input abhi bacha hai, that is carry input. So, 0 plus 1, jo sum aaya tha in do number ka, wahi aap teesre number mein doge, 1 plus 1, 0 aur carry aa gaya, usko side mein rakha apne 1, 0 plus 1, 1. So sum is 1 and to side mein apne carry alag rakha tha, that carry is 1. Okay. I will repeat the last step again. See, 1 plus 1 plus 1. Okay. At a time, do digit aap uthaoge, do bit aap uthaoge, 1 plus 1. A plus B. 1 plus 1. It will do what? 1 plus 1 kya karega aapke paas? Sum 0, carry 1. Ye wala, jaise ye hai 1 plus 1. ओके सम आ गया इन दोनों का 0 और कैरी आ गया, लेट आपने एक अलग रख दिया 1. अभी ये वाला जो कैरी इन है, दिस कैरी इन इज एन इनपुट, सो 0 plus 1 is 1. तो ये सम अब आपका जो फाइनल सम होगा दैट इज 1, और जो कैरी पहले का रखा था वही रहेगा बिकॉज़ और कोई कैरी जनरेट नहीं हुआ, तो जो पुराना कैरी था वही यहां रह जाएगा, तो सम भी 1 हो जाएगा और कैरी भी 1 हो जाएगा. ओके एंड दिस इज नोन एज फुल एडर सर्किट. Full adder circuit.
अब फुल एडर सर्किट कैसे बनता है वो देखिए, आप ट्रुथ टेबल को देखेंगे ध्यान से, 0 0 0 पर 0 आ रहा है, 0 0 1 पर भी, सॉरी ये सम का देख रहे हैं पहले, 0 0 पर 0, 0 0 1 पर 1 आ रहा है, 0 1 0 पर 1 आ रहा है, 0 1 1 पर फिर 0 आ रहा है। जहाँ दो इनपुट सेम हो रही हैं वहाँ ये 0 दे रहा है, ओके। जहाँ एक इनपुट पर है वहां पर ही आपके पास आउटपुट आ रहा है, ओके। आपके पास आउटपुट कहाँ आ रहा है, जहां पर आपके पास एक इनपुट पर डेटा मिल रहा है। नाउ यू हैव टू ऑप्शंस, आइदर आप ए बी और सी के वैल्यूज को लिखकर सर्किट बनाएं, अदरवाइज आप डायरेक्टली एग्जॉर गेट वगैरह के अगर ट्रुथ टेबल आपको ध्यान है तो आप उससे भी बना सकते हैं। नाउ सी द फिगर, दिस फिगर, नाउ दिस फिगर शोज व्हाट, ए बी सी, देयर आर थ्री इनपुट्स प्रोवाइडेड टू एग्जॉर गेट, इट विल प्रोड्यूस सम। देखिए सम कैसे आएगा, ये जो लिखा हुआ है ए बी डैश सी डैश, इट इज नोन एज बी नेगेटिव सी नेगेटिव। ए पॉजिटिव है, बी और सी नेगेटिव है, ओके। ए पॉजिटिव है, बी और सी नेगेटिव है। लेट हम ए की वैल्यू को 1 ले रहे हैं या 0 ले रहे हैं, दैट इज योर चॉइस ओनली। अगर आप 1 ले रहे हैं तो ए बी सी ये 1 1 1 हो जाएगा, बाकी जब आप इसके ऊपर बार लगाएंगे तो वो 0 आ जाएगा, ओके। इन सच मैनर आप सब जो है ए बी और सी का वो एग्जॉर ऑपरेशन से ऑब्टेन कर लेंगे। पहले ए और बी का एग्जॉर होगा और फिर उसका सी के साथ एग्जॉर कराएंगे, ए एग्जॉर बी एग्जॉर सी, ओके। इन केस ऑफ कैरी, सी कैरी इज जनरेटेड व्हेन टू ऑफ द इनपुट्स आर 1, व्हेन एटलीस्ट टू इनपुट्स आर 1 कैरी इज जनरेटेड, ओके। सो इन आइदर केस यू विल डू व्हाट, टेक टू इनपुट्स ए एंड बी, प्रोवाइडेड दिस टू एंड गेट। नेक्स्ट केस में आप ए एंड सी प्रोवाइडेड टू एंड गेट, थर्ड केस में बी एंड सी प्रोवाइडेड टू एंड गेट। नाउ दिस विल डू व्हाट, व्हेन ए इज 0 देन दिस गेट विल बिकम 0, व्हेन बी इज 0 देन दिस गेट विल बिकम 0 एंड दिस गेट विल बिकम 0, ओके। व्हेन सी इज 0 देन दिस एंड दिस टू गेट्स विल बिकम 0। सो output will be taken only when one AND gate provides you output. Now this is a OR gate. All three outputs of these AND gate are provided to a OR gate. This OR gate will do what? This OR gate will add these three inputs like 0, 0, 1. कभी भी तीन में से कोई एक केस पेयर भी अगर 1 आएगा तो OR गेट आपका आउटपुट प्रोड्यूस करेगा, ओके। प्रॉपर्टी ऑफ AND गेट एंड OR गेट क्या होता है, AND गेट में सभी इनपुट्स पे 1 होगा तभी AND गेट आउटपुट देगा, OR गेट पे क्या होता है, अगर किसी एक गेट पर भी इनपुट होगा, किसी एक इनपुट पर भी 1 होगा तो OR गेट जो है आउटपुट प्रोड्यूस करेगा। सो इन दिस मैनर यू विल टेक द output from full adder, or you can implement the full adder using these gates. Similarly, जैसे half adder में हमने लिखा था, इसी case में अगर आपको circuit diagram समझ नहीं आ रहा है and you want to draw a block diagram, you need to do what? Mark an arrow over here as a CN, cut this half and write full here. Means full adder भी ऐसे ही बनेगा, उसमें करना क्या होगा आपको, A, B और एक input और आ जाएगी CN. ओके, आउटपुट में सम और कैरी आउटपुट, बस। इसके अलावा फुल एडर के ब्लॉक डायग्राम में कुछ खास फर्क नहीं है कंपैरेटिव टू हाफ एडर। नाउ नेक्स्ट चेंज करते हैं, जस्ट लाइक डेसिमल ऑपरेशंस, बाइनरी एडिशन ऑफ 4 बिट्स बिट बाय बिट कैसे परफॉर्म होगा। देखिए आपके पास 3 इनपुट्स होती है, सी इन, ए और बी, यहाँ पर एक्स और वाई लिखा है, कंफ्यूज मत होइए, टेक इट एज अ ए बी और एक्स वाई, सी प्लस एक्स, जो रिजल्ट आता है उसको वाई में ऐड करेंगे, ओके। फिर यहाँ रिजल्ट लिखेंगे और कैरी उसकी अलग लिखेंगे, दिस इज सी वन, ओके।
दिस सी वन इज प्रोवाइडेड ओवर हेयर नेक्स्ट नंबर के लिए, वो सी वन आ जाएगा, फिर आपके पास एक्स वन होगा, फिर वाई वन होगा, इन तीनों को ऐड करेंगे, कैरी आएगा तो कैरी आगे प्रोवाइड कर देंगे। सिमिलरली इस तरीके से करते हैं, जो फाइनल कैरी आता है दैट फाइनल कैरी इज सी फोर, दैट फाइनल कैरी इज सी फोर, और इस सी फोर को हम एज अ कैरी आउटपुट लेंगे। सी फोर विल बी द कैरी आउटपुट, अगर आपके पास चार बिट का नंबर दिया जाएगा तो सी फोर विल बी द फाइनल आउटपुट कैरी। नेक्स्ट इज इन केस ऑफ एन बिट, टू बिट, थ्री बिट, फोर बिट। नाउ अगर आपके पास एन बिट हो, इन दैट केस अब क्या करेंगे, सी दिस 0, 1, 2, 3 एंड सो ऑन अप टू एन, तो सी जीरो एक्स जीरो वाई जीरो अप टू सी एन एक्स एन वाई एन, इट विल गिव यू वॉट एस जीरो सी वन एस वन सी टू, सबका सम अलग अलग दिखता रहेगा, सबका कैरी अलग अलग आता रहेगा। तो उसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, देखिए x varies from x0 to xn minus 1, okay? Second number that is y varies from y0 to yn minus 1. So, sum will be, sum एक minus में चलता है, देखिए sum is n minus 1, अगर आपके पास number है n minus 1 तक, तो sum will be at n minus 1, s0 से n minus 1 तक, and carry वो आपका फोर एक नंबर एक बिट ज्यादा चलेगा। तो अगर आपका नंबर एन माइनस वन तक है तो अब आपका कैरी कहां तक चलेगा, सी एन तक, सी वन से शुरू होगा सी एन माइनस वन तक चलेगा। लुक जस्ट लाइक दिस, फर्स्ट केस में सी वन कैरी वन जनरेट हो रहा है, सी जीरो कुछ नहीं है, सी जीरो तो आपके पास प्रीवियसली प्रोवाइडेड कैरी है, अगर पहले से कोई कैरी आपके पास आ रहा है तो। ओके, सो इन केस ऑफ एन बिट एडिशन, प्लीज कॉन्सेंट्रेट, इन केस ऑफ एन बिट एडिशन, लेट फर्स्ट नंबर दैट इज एक्स, इट वेरीज फ्रॉम एक्स जीरो टू एक्स माइनस वन, सेकेंड नंबर वेरीज फ्रॉम वाई जीरो टू वाई एन माइनस वन, वेन यू आर एडिंग एक्स जीरो टू वाई जीरो इट विल प्रोड्यूस एस जीरो, एक्स वन वाई वन एस वन, एक्स टू वाई टू एस टू एंड सो ऑन, एक्स एन माइनस वन एडिशन वाई एन माइनस वन, इट विल गिव यू सम ऑफ एन माइनस वन बिट। ओके, तो सम आपका एस जीरो से एस एन माइनस वन तक वेरी करेगा। नाउ जब आपने एक्स जीरो वाई जीरो को ऐड किया तो एक कैरी जनरेट हुआ, दैट इज सी वन, जीरो पर वन, वन पर टू, टू पर थ्री, थ्री पर फोर, तो सेवन पर एट, एन माइनस वन पर एन, तो इसलिए कैरी जो है वो एन तक चलेगा और सम और नंबर जो है वो एन माइनस वन तक चलेंगे। डायग्राम जो है वो इस तरीके से बना हुआ है, देखिए जरा, एन बिट पैरेलल एडर, जैसे हमने हाफ एडर लिखा था, अब उसी सेम मैनर में हमने यहां लिख दिया एन बिट पैरेलल एडर, कितनी भी हो सकते हैं, दो बिट, तीन बिट, चार बिट, दस बिट। ओके, दस बिट का पैरेलल एडर, पैरेलल एडर वाई, बिकॉज देखिए पैरेलली एडिशन हो रहा है, हर एक बिट का पैरेलल एडिशन हो रहा है ऑन द सेम, कोई भी आगे फॉरवर्ड नहीं कर रहे आप, एन इनपुट यहां होगी, एन इनपुट यहां होगी, कैरी जनरेट होगा और एन बिट का सम आएगा। नाउ ये जो लाइन इससे कटी हुई है, एन के नीचे जो लगा रखा है, इट शोज वेरिएबल, इट कैन वेरीज, एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। ओके, ये जो आपने लाइन इसको स्लांग कट किया है, इट मीन्स एन वेरीज, एन की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, लास्ट में कैरी एक ही आएगा, कैरी के साथ एन मत लिखना, कैरी तो लास्ट में एक ही जनरेट होगा जो फाइनल कैरी होता है। लाइक दिस द फाइनल कैरी इज सी फोर ओनली, इन बिटवीन नंबर के एडिशन में जितनी भी कैरी जनरेट होती रहे होती रहेगी। लाइक आपने 497 को ऐड करना है 876 में, तो पहले को ऐड करोगे तब भी कैरी आएगा, उस कैरी को इन बिटवीन यूज करेंगे फिर कैरी आएगा, फिर कैरी को इन बिटवीन यूज करेंगे, तो फाइनल लास्ट में एक ही कैरी जनरेट होता है। डेसिबल में आपके पास जो कैरी जनरेट होगा, दैट कैरी कैन बी 2, 3, 5, 7, 9, बिकॉज उसमें आपके पास नंबर्स होते हैं 0 to 9, बट इन केस ऑफ बाइनरी आपके पास दो ही नंबर होते हैं 1 और 0, अगर कैरी आएगा भी तो मैक्सिमम 1 आएगा, इसके अलावा नहीं आएगा। ओके, तो समटाइम्स क्वेश्चन ये होता है कि सर अगर 2, 3, 4 कोई कैरी आए, तो बाइनरी में 2, 3, 4 होता ही नहीं है, इसलिए कभी उसकी कोई कैरी जनरेट ही नहीं होगी।
Now let's see an example. N-bit addition. First we'll take 4-bit. 0 ये कैरी है जो टॉप साइड पे लिखा गया दैट इज द कैरी एक्स और वाई दिया है. फिर एक 5 बिट का नंबर लेंगे उसमें भी कैरी है कुछ और एक्स वाई है. रैंडम नंबर्स है ओके. लाइक फर्स्ट केस में आपके पास नंबर है 10 कैरी 0 तो 0 प्लस 1 1 1 प्लस 0 1 तो 1 रहेगा कैरी कुछ नहीं है. तो ये कैरी ऊपर यहाँ लिखा आपने 0. नंबर है आपके पास 0 प्लस 1 दैट इज 1 कैरी क्या था 0 कुछ नहीं आएगा तो 1. फिर कैरी 0 आया ये कैरी आपने ऊपर लिखा 1 प्लस 0 1 कैरी 0 था कोई फर्क नहीं पड़ा अगेन 0 तो वो 0 कैरी आपने यहाँ लिख दिया. अब क्या हुआ 1 प्लस 1 1 प्लस 1 विल बिकम 0 एंड कैरी एक जनरेट हो गया 1. आगे देखा आपने कोई नंबर नहीं है तो दिस विल बी द फाइनल कैरी. सो नंबर आपका क्या बन जाएगा 10111 कैरी लास्ट में आ जाएगा जो है लेफ्ट मोस्ट पार्ट में कैरी लिखा जाएगा एंड बाकी जो आपका सम है वो आ जाएगा 0111 ओके. In case of 5 bit, see, in case of 5 bit, this 0 is provided previously. पहले से दिया हुआ है कि यहाँ पर कोई कैरी नहीं है. Okay? 1 plus 0, 1. 0 plus 0, that is 0. तो कैरी 0 रहेगा, sum 1 रहेगा. Okay? So, in this case, कैरी आउटपुट क्या आएगा? इस addition का 0. तो वो 0 आपने यहाँ लिखा. Now, see, 1 plus 1. 1 plus 1 will become 0 and it will produce a carry 1. This carry is provided to this next input. Okay, number is 1 plus 1. Again, sum 0, carry 1. Sum 0 and a carry previous padi hui thi. So 0 plus 1, 1. And new carry bhi 1 aa gaya. Ab wo 1 aapne yahan provide kiya. 1 plus 0, 1. 1 plus 1, 0. Carry is 1. This carry is provided here. 1 plus 1, 0. 0 plus 0, that is 0. और 1 प्लस 1 का जो कैरी जनरेट होता है वो लास्ट में कैरी यहाँ आ गया. तो दिस विल बी द फाइनल कैरी एंड दिस इज द सम 00101. जो इंटरमीडिएट कैरीज हैं ये वाली ये सारी कैरीज आपने यहाँ यूज कर ली इसलिए इनको कहीं नहीं लिखेंगे ओके. नेक्स्ट इज रिपल कैरी एडर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिपल? रिपल इज लाइक अ वेव लहर मीन्स प्रीवियस से नेक्स्ट नेक्स्ट से फर्दर नेक्स्ट एंड सो ऑन. अभी हमने जो कैरी पढ़ा था वो कैरी कैसे काम कर रहा है वो रिपल की तरह काम कर रहा है. कैसे? ये कैरी आया इसको हमने आगे भेज दिया फिर उसको आगे भेज दिया फिर उसको आगे भेज दिया. इनी सच मैनर में जो आपका एडर यूज करते हैं जो एडर बनाया जाता है दैट एडर इज नोन एज रिपल कैरी एडर बिकॉज वो कैरी को आगे फॉरवर्ड करता रहता है ओके. अगर हम एन बिट के एड्रेस की बात एन बिट के एडर की बात करते हैं एन फुल एडर्स आर कास्केडेड. कास्केडेड का मतलब होता है एक के बाद दूसरा दूसरे के बाद तीसरा. एंड फुल एडर्स कास्केडेड ओके. कास्केडेड का मतलब क्या होता है? एक के बाद एक कनेक्ट होना. एंड फुल एडर्स आर कास्केडेड टू क्रिएट अ एन बिट पैरेलल एडर. अगर आपको 4 बिट का एडर बनाना है तो 4 एडर लगेंगे. आपको 8 बिट का बनाना है तो 8 एडर लगेंगे. 10 बिट का बनाना है तो 10 एडर लगेंगे ओके. क्लियर? अगर आप 2 बिट का बनाना चाहते हो तो 2 एडर लगेंगे. यस और नो? नो. व्हाई? 2 बिट का बनाना है आपको तो फुल एडर नहीं हाफ एडर लगेगा ओके. 3 बिट ऑनवर्ड्स आपके पास फुल एडर लगना शुरू होता है. 3 बिट ऑनवर्ड्स ओके. और जो हर एक स्टेज की जो कैरी होगी वो नेक्स्ट स्टेज के एडर को इनपुट में दिया जाएगा. देखिए प्रीवियसली C0 आ रहा था आपके पास वो C0 आपने इस एडर को दिया. दो इनपुट्स थे एडर ने सब दे दिया आपको. जो कैरी आया वो आपने फर्दर आगे प्रोवाइड कर दिया. C1 आपने आगे प्रोवाइड कर दिया. यहाँ भी 2 नंबर थे और कैरी हो गई. 3 इनपुट हो गई. इन तीनों को ऐड करके सम आया एंड सो ऑन आप आगे चलते रहोगे. तो कहाँ तक चले गए ये Cn-1 सी एन माइनस वन जो कैरी होगी वो कहाँ जाएगी? एक्स एन माइनस वन और वाई एन माइनस वन पे. उस पर जो सम आएगा दैट इज Sn-1 और ये जाएगा फिर आपका लास्ट जो फाइनल कैरी होगी दैट इज Cn. वन ऑफ द वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइक ये जो डायग्राम बना है ये लेफ्ट सॉरी राइट टू लेफ्ट बना है. LSB टू MSB बना है. इसको ऐसे ही बनाना. अगर आपने डायग्राम की डायरेक्शंस को रिवर्स कर दिया तो गलत हो जाएगा.
देखिए राइट मोस्ट पे एलएसबी लिखा है, बिकॉज राइट मोस्ट जो पोर्शन होता है वो हमेशा लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट का होता है एलएसबी, और राइट मोस्ट जो होता है वो एलएसबी, और लेफ्ट मोस्ट जो होता है वो एमएसबी, मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। तो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट हमेशा जो है लेफ्ट पे रहेगी, और लीस्ट सिग्निफिकेंट हमेशा राइट पे रहेगी। ओके, तो इसको इसी मैनर में बनाना, ये कंसेप्ट बिल्कुल वही है जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल में और थ्योरेटिकली समझाया है। अब आपका रिपल कैरी एडर कैसे इंप्लीमेंट होता है वो बताया है। दिस इज द सर्किट ब्लॉक डायग्राम जो ये बनाया था आपका रिपल कैरी एडर, इसी का ब्लॉक डायग्राम इस तरीके से बनेगा। C0 X0 Y0 सम 0, C1 इधर आगे आगे सप्लाई होता चला जाएगा, लास्ट में C4 कैरी आपके पास आउटपुट पे मिल जाएगी आपको। ओके, नाउ प्रोपेगेशन डिले, जस्ट 1 मिनट का 2 मिनट का टॉपिक रह गया है ये, फिर हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा, थोड़ा ध्यान दीजिए प्लीज। डिले देखिए, जो भी इनपुट आप रीड करेंगे यहाँ एडिशन परफॉर्म करेंगे, वो एडिशन ये जो गेट है जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करेगा उस ऑपरेशन को परफॉर्म करने में कुछ टाइम कंज्यूम होगा, दैट टाइम कंजम्पशन इज नोन एज प्रोपेगेशन डिले, द टाइम कंजम्पशन इज नोन एज प्रोपेगेशन डिले। और ये प्रोपेगेशन डिले की कैलकुलेशन ऑलरेडी प्रोवाइडेड है, इसकी कैलकुलेशन आप लोग के स्कोप में नहीं है, सिलेबस में नहीं है, सो जस्ट इसको एक बार समझना कि कैसे हो रही है ये। ओके, वो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से काम कर रहा है। जब C0 की बात कर रहे हो आप, C0 वो तो ऑलरेडी प्रोवाइडेड है आपको, पहले से ही दिया हुआ है, इन दैट केस कोई प्रोपेगेशन डिले नहीं होगा। प्रोपेगेशन डिले कहाँ होगा, जहां आप कैलकुलेशन कर रहे हो, कैलकुलेशन आप कौन कौन सी कर रहे हो, यू आर परफॉर्मिंग कैलकुलेशंस ऑन सम 0 सम 1 सम 2 सम 3। ओके, एंड यू आर प्रोवाइडिंग और ऑब्टेनिंग कैरी 1 कैरी 2 कैरी 3 एंड कैरी 4, यू आर ऑब्टेनिंग कैरी 1 2 3 4 एंड सम 0 1 2 3। ओके, सो प्रोपगेशन डिले कहाँ कहाँ होगा, प्रोपेगेशन डिले होगा आपका सम 0 1 2 3 पे और कैरी 1 2 3 4 पे। और वो प्रोपेगेशन डिले क्या होगा, देखिए फॉर कैरी 1 इट इज 2 डेल्टा, वेयर डेल्टा इज द डिले इन बेसिक गेट्स, डेल्टा इज द डिले मीन्स जो एंड और नॉट गेट होते हैं इनको जो टाइम लगता है ऑपरेशन परफॉर्म करने में उसको हम डेल्टा टाइम बोल रहे हैं, दैट डेल्टा। ओके, फॉर C1 इट इज 2 डेल्टा, लिसन C1 2 डेल्टा, वाई, बिकॉज यहाँ पर दो इनपुट हैं, ये दो इनपुट काम करेंगी इस पे, पहला ऑपरेशन क्या परफॉर्म होगा इन दोनों का एडिशन, दूसरा ऑपरेशन इस कैरी के साथ एडिशन होगा। ओके, दो ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, एक ऑपरेशन में डेल्टा टाइम लग रहा है, दो में कितना लगेगा 2 डेल्टा, सिमिलरली इस केस में भी 2 डेल्टा, प्रीवियसली 2 डेल्टा 2 डेल्टा 4 डेल्टा, तो 2 डेल्टा डेल्टा 4 डेल्टा एंड सो ऑन। आपका सीएन के केस पे 2 एंड डेल्टा ट्वाइस हो रहा है, 1 के केस में 2, 2 के केस में 4, 4 के केस में 8, तो एन के केस में 2 एन। ये तो कैरी का लॉजिक है। अब देखिए आप सम सम का प्रोड्यूस करने में कितना आपका डिले आ रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल 3 डेल्टा, 1 एक टाइम तो इसकी कैलकुलेशन में लगेगा एंड 2 इनको रीड करने में लगेगा, 3 डेल्टा। ओके, 3 डेल्टा। अब जो आपका ये 1 है, ये 1 आपने आगे दे दिया यहाँ पर, तो 1 और 2 3, अब अगर आप यहाँ पे 3 काउंट करोगे तो इनको सिर्फ 2 काउंट करना पड़ेगा आपको, मींस फर्स्ट में आपको लगेगा 3 डेल्टा एंड उसके बाद आपके पास हर एक स्टेट पर 2 डेल्टा ऐड होता चला जाएगा, बिकॉज कैरी का लॉजिक आपने एक बार अगर प्रीवियस कैरी देखी स्टार्टिंग में अगर C0 की बात कर रहे हैं, C0 अगर आपने रीड किया है तो C0 के लिए एक डेल्टा लगेगा टाइम, अब आप उस कैरी को नेक्स्ट में नहीं काउंट करोगे तो C1 जो हो जाएगा वो 2 डेल्टा के ऊपर काम करेगा, C2 C3 एंड सो ऑन। तो सम के लिए क्या बनेगा आपके पास 3 5 7, दैट इज 2n+1 डेल्टा, जस्ट याद करना है, अगर कोई क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है इसके ऊपर, रेयर है ओके, बट फॉर नॉलेज होना चाहिए, पता होना चाहिए। ओके, तो दिस वॉज योर प्रोपगेशन डिले, बाकी कुछ नहीं है, वही सेम चीजें हैं जो आपका अभी तक मैंने बताया था उन्हीं के सर्किट्स हैं।
ड्रॉबैक्स ऑफ पैरेलल एडर, स्पीड लिमिट होती है, डिले होता है, स्पीड लिमिट होती है, परफॉर्मेंस डिग्रेड होती है, ओके, टोटल डिले जो है वो नंबर ऑफ बिट्स पे डिपेंड करता है, जितना ज्यादा आप कैलकुलेशन करोगे उतना ही स्लो आपका प्रोसेस हो जाएगा, तो पैरेलल एडर जो है वो उसकी कुछ डिसएडवांटेजेस भी है। अब आता है कैरी लुक अहेड एडर। कैरी लुक अहेड एडर क्या करता है, वो इसके डिसएडवांटेज को ओवरकम करता है, लाइक कैसे, एक्सोर गेट के साथ एंड गेट, और फर्दर आप एक्सोर एंड गेट लगाते हो, इससे क्या होता है आपके पास जो कैरी है इसको प्रोपगेट करते हैं हम आगे, कैरी को प्रोपगेट करते हैं हम आगे, जो कैरी प्रोपगेट होने से उसका डिले कम हो जाता है, कैरी को जब प्रोपगेट करते हैं तो उसका डिले कम होता है, दैट इज कैरी लुक अहेड, कैरी को आगे जाकर ऐड कर लेंगे, अभी नहीं ऐड करेंगे हम, कैरी को आगे ऐड कर लेंगे, लुक अहेड, ओके, सेम ट्रुथ टेबल है, ट्रुथ टेबल ऑफ पैरेलल एडर और कैरी लुक अहेड एडर सेम रहेगा, कोई डिफरेंस नहीं है, बस इम्प्लीमेंटेशन में लॉजिक गेट का फर्क है कि आप क्या सर्किट से उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। CLA is carry look ahead adder. This is a carry look ahead adder. सबके आपने A B A B A B तो सबका सम और कैरी, सम और कैरी, सम और कैरी सब लेंगे, लास्ट में कैरीज को बाद में ऐड कराएंगे हम सम के साथ। यहाँ पर शुरू में पैरेलल एडर में हमने क्या किया था आप देखे, तो कैरी को शुरू में ही ऐड करा रहे थे, हर एक नंबर के साथ कैरी ऐड हो रहा था, बट इन केस ऑफ लुक एंड एडर में क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है, सबका कैरी अलग से C4, C3, C2, C1 अलग से बनाया गया है और इसको आप सम में बाद में ऐड कर रहे हो, P1, P2, P3 ये क्या है, प्रोपगेटेड आउटपुट है जिसमें आप कैरी को बाद में ऐड कर रहे हो, तो आपके पास फाइनल जो सम ऑब्टेन करोगे वो कब करोगे, जब आप प्रीवियस कैरी को ऐड करा लोगे, अदरवाइज इंटरमीडिएट रिजल्ट आएगा आपके पास। सर्किट विल बी लाइक दिस, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, सर्किट याद करने की आपको जरूरत नहीं है इसकी, ठीक है, कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, सर्किट अगर नहीं भी ध्यान रहेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ब्लॉक डायग्राम बना सकते हो, दिस इज द ब्लॉक डायग्राम, एक्सोर एंड, एक्सोर एंड, एक्सोर एंड, एक्सोर एंड, ओके, हर एक के केस में, और लास्ट में आपको एक्सोर से सबका कैरी ऐड करना है। हेलो ऑल, आई जतिन वेलकम्स यू ऑल टू आवर YouTube चैनल A to Z Soft Tech, हियर यू विल गेट एजुकेशनल वीडियोस रिलेटेड टू NCERT सब्जेक्ट्स एंड टेक्निकल सब्जेक्ट्स बेस्ड ऑन कंप्यूटर साइंस। If you find our videos helpful to you, please like and share the videos, do subscribe the channel and hit the bell icon to get updates about new videos. To get more clarity on the topic, watch the video till the end. Please feel free to post your queries in the comment section just below the video. You can reach to us using our email, WhatsApp and Telegram channel. The link is provided in the description box below the video. You can find our video using hashtag Zatinsa, hashtag A to Z Soft Tech. Now, let's start with the topic.